हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके चैनल एग्जाम वाला बाय विजय में। तो एसएससी सीजीएल 2022 की जो टाइपिंग है उसके लिए बहुत सारे ज़्यादा डाउट आ रहे हैं। उसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, जिसका लिंक मैंने आई बटन में दे दिया है। वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें मैंने काफ़ी चीज़ें बताई थी, जो रियल प्रैक्टिकल अपना एक्सपीरियंस था वो बताया था कि क्या क्या आप लोगों को ध्यान रखना चाहिए। तो उसके बाद उस वीडियो में कई सारे कमेंट्स आए थे, लोगों ने और भी अपने डाउट पूछे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना एक वीडियो बना दे, जिससे अगर और भी कैंडिडेट के वो डाउट हैं तो वो क्लियर हो जाए। उसके बाद उसमें से एक डाउट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो उस डाउट को आप लोग क्लियर कर लीजिए, क्योंकि उसको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। उसके बिना मतलब टाइपिंग टेस्ट बहुत आप पास नहीं हो सकते हैं, जिसके अंदर भी वो डाउट होगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो जो ये फर्स्ट कमेंट है, ये जो है हमारे पास क्या आया था, स्क्रॉल कैसे करेंगे एग्ज़ाम में, प्लीज़ रिप्लाई। तो स्क्रॉल कैसे करेंगे, इसमें भी लोगों को जो इन्होंने टाइपिंग नहीं दिया है तो डाउट आ सकता है, क्योंकि बहुत लोग होते हैं पहली बार देते हैं टाइपिंग। तो मैंने जो भी डाउट था सबको इसमें लिया है। तो स्क्रॉल करने के लिए माउस मिलेगा सबको। माउस को जो उसमें के लेफ़्ट बटन होती है, उसको जब उसका स्क्रॉल बार होगा, स्क्रॉल बार पे क्लिक करके नीचे जब नीचे की ओर ड्रैग करेंगे स्क्रॉल बार को, तो ऑटोमेटिक आपका जो पैसेज है वो नीचे का दिखने लगेगा। तो ये डाउट था इनका। और दूसरा डाउट है, एरर काउंट होती है क्या भाई, उससे स्पीड कम होती है क्या? तो ऑब्वियस सी बात है, एरर तो काउंट होगी ही, क्योंकि इसके नोटिफिकेशन में हाफ एरर फुल एरर का पूरा दिया हुआ है। तो जहाँ भी आपको एरर होगी, तो एरर जब होगी तो वो वर्ड तो हट ही जाएंगे। अगर वो वर्ड हट जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी जो एक्यूरेट वर्ड है वो कम हो जाएंगे, और जब एक्यूरेट वर्ड कम होंगे तो स्पीड तो कम हो ही जाएगी। और ये डाउट है भैया, अगर पैसेज 12-13 मिनट में हो जाए तो उसको तुरंत सबमिट करना होता है, या फिर वो 15 मिनट बाद अपने आप सबमिट होगा? और अगर पहले कंप्लीट हो गया और आपने सबमिट नहीं किया तो वर्ड पर मिनट कम हो जाएंगे ना, प्लीज़ रिप्लाई। तो इनका डाउट ये था कि अगर 15 मिनट का हमारा टोटल टाइम है, तो पहले टाइम हो अगर हमने कंप्लीट कर लिया तो क्या हमें पहले सबमिट कर देना होगा क्या? और तो इनका जो ये डाउट है वो एक जो यूपी में आर ओ हाई कोर्ट का एग्ज़ाम होता है उससे रिलेटेड है। उसमें हुआ ये था कि उसमें जो भी कैंडिडेट जिनका कंप्लीट हो जा रहा था ना, तो जो टाइम से पहले सबमिट कर दे रहे थे ना, तो उनकी स्पीड मतलब ज़्यादा ही आएगी। तो सिर्फ उन्हीं को पास किया गया था जिन्होंने पूरे टाइम लिया और अपना उसको जो पैसेज को सही करने में टाइम लगा दिया था। तो उनकी स्पीड जो है जो उतने टाइम से डिवाइड कर देंगे उतनी ही तो आएगी ना, तो उनकी स्पीड कम हो गई थी। तो इसलिए उन सबको फेल ही कर दिया गया। तो उसमें ये हुआ था कि जो जिन्होंने पहले पूरा लिखा है उसका सबमिट कर दिया उनको पास कर दिया गया, और जिन्होंने टाइम का वेट किया कि अपने आप सबमिट हो जाए उनको फेल कर दिया गया था। तो ये डाउट इनका ये था। तो इसमें ये है कि 15 मिनट से पहले इसमें आप सबमिट ही नहीं कर सकते। जैसे उस एग्ज़ाम में था पहले सबमिट कर सकते थे, इसमें सबमिट ही नहीं कर सकते। तो ये डाउट की कोई बात ही नहीं वहाँ पे आएगी कि जब आपका प्रोसेस कंप्लीट होगा ना, तभी आप सबमिट होगा ऑटोमेटिक, आपको सबमिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर ये डाउट है भैया, आई हैव एन अदर क्वेरी, इस बार सीजीएल में पीएएसए की भी वैकेंसी है, तो उसके लिए टाइपिंग स्पीड एक्स्ट्रा मांगते हैं या फिर नॉर्मल टाइपिंग टेस्ट से उसके लिए भी एलिजिबल होंगे? तो एसएससी ने नोटिफिकेशन में क्लियर ये चीज़ मेंशन की है कि जो भी जॉब जो DST पहले रिक्वायर करती थी, उसके लिए जो स्टैंडर्ड है वो हाई रखा जाएगा। तो यहाँ पे वर्ड पर मिनट की बात नहीं की गई थी, वहाँ पे बात किसकी गई थी, वहाँ पे जो अभी तक का जो एरर होता था वो जो है 3%, 5%, 7% ऐसा कुछ होता था अभी तक। लेकिन इस बार इन्होंने 20-30% तक कर लिया है। तो जिसमें पहले टाइपिंग मांगते थे उसमें जो इनका एरर का लिमिट है वो ज़्यादा ही रहेगी। जैसे कि पहले सीजीएल में मांगते थे कि 3%, 5%, 7% ऐसा कुछ। लेकिन इस बार जो है जो नोटिफिकेशन में अलग अलग कैटेगरी का 20, 25, 30% ऐसा है। तो ये होगा कि जिस पोस्ट के लिए पहले टाइपिंग ज़रूरी थी उसका एक्यूरेसी अभी भी बहुत अच्छी होगी, और एरर जो है इतना ज़्यादा नहीं होगा कि आप 20% पास करें। लेकिन जो जिन पोस्ट के लिए पहले DST टाइपिंग रिक्वायर नहीं थी उसके लिए डेफिनेटली अगर जिसकी एक्यूरेसी कम भी होगी जैसे कि दिया गया है, वो भी क्वालिफाई हो जाएंगे। स्पीड भी क्या CHSL जैसी होनी चाहिए, मतलब 35+ वर्ड
पर मिनट। तो जो PSI की जॉब है वो पहले CHSL से आती थी, तो उसके रिगार्डिंग इनका डाउट है कि अगर इस बार भी वो जो CGL से आ रही है तो इस बार भी टाइपिंग की स्पीड 35 ही चाहिए क्या? तो ये मतलब पॉसिबल नहीं, क्योंकि जब उन्होंने वर्ड जो काउंट करेंगे वो तो कम ही रहते हैं। वो जो है, जो अगर आप पूरा टाइप कर लेंगे, क्योंकि पहले तो जमा नहीं होना, तो आपको 15 मिनट की पूरी टाइमिंग में वो लगभग 27-28 वर्ड पर मिनट वाली ही स्पीड आएगी। तो उस हिसाब से 35 वर्ड तो आपके कभी आ ही नहीं पाएगी स्पीड ना, क्योंकि उसका जब कंटेंट ही नहीं है तो क्या करेंगे ना। पूरा करने के बाद उसको सबमिट ही नहीं कर सकते पहले, और पूरा कंटेंट टाइप करने के बाद आपको अपनी जो एरर है वहीं सही कर सकते हैं। तो इसमें 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड नहीं चाहिए। फिर ये डाउट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस डाउट में क्या है, इन्होंने पूछा कि टाइपिंग 15 मिनट का है, अगर मैं 10 मिनट में कर लेती हूँ तो मुझे पैसेज को चेक करना चाहिए या रिपीट करना चाहिए। तो इनका ये जो डाउट है वो अभी जो रेलवे का एग्ज़ाम हुआ था, RRB का, NTPC का, उसमें जो टाइपिंग वाला था, टाइपिंग वाले पे, उसमें ये हुआ था कि जिनकी टाइपिंग पहले हो गई है, ठीक है, उनको जो है उनके पास टाइम है तो वो क्या कर सकते हैं, तो वो जो पहले का पैसेज है उसको रिपीट कर दे, उसको रिपीट कर दे। ये था उसमें कि इस तरह क्या होगा, सपोज़ 15 मिनट का टाइम है, तो किसी ने जो है कुछ वर्ड लिखे हैं, सपोज 150 वर्ड लिखे, तो इसकी स्पीड क्या आएगी, 10 वर्ड पर मिनट। तो NTPC में ये था कि अगर आपका पूरा 150 टोटल वर्ड है उसके सारे हो गए हैं, अगर टाइम बचा है तो आप 150 को और लिख लीजिए। सपोज किसी ने 15 मिनट में 150 को लिखने के बाद 150 और लिख दिया, तो उसके टोटल वर्ड 300 हो गए, तो इसकी स्पीड क्या आ जाएगी, 20 वर्ड पर मिनट। तो ये डाउट इनके लिए, इनको शायद इसीलिए आया कि इन्होंने शायद रेलवे NTPC का अपना टाइपिंग दिया हो। तो CGL में ऐसा कुछ नहीं है इसमें, क्योंकि इसमें आप ये करेंगे भी नहीं, क्योंकि इसमें क्या करना, कि आपका अगर सपोज हो गया पूरा पैसेज कंप्लीट, ठीक है, आपका पैसेज कंप्लीट हो गया, तो आप क्या करेंगे, आप जो है जो भी टाइप किए, ठीक है, उसमें चेक करेंगे कि आपने कोई स्पेलिंग एरर तो नहीं की है या कोई लाइन तो नहीं छूट गई है, ये सब आप चेक करेंगे। अगर आप रिपीट करेंगे ना, नोटिफिकेशन में SSC ने क्लियर ये लिखा हुआ है कि अगर आप कुछ एक्स्ट्रा ऐड करते हैं तो उसको फुल मिस्टेक काउंट की जाएगी, ठीक है। तो अगर आपका पैसेज कंप्लीट हो गया है, कंप्लीट होने के बाद जो आप एक्स्ट्रा पूरा लिखेंगे ना, अगर फिर से रिपीट करने लगे पैसेज, तो ये सारा फुल मिस्टेक होगा और आपका ये पूरा गलत हो जाएगा और आपको 0 मार्क कर दिए जाएंगे, क्योंकि आपके इतनी ज़्यादा एरर हो जाएंगे तो शायद आप टाइपिंग फेल हो जाए। तो गलती से भी आप ये मिस्टेक मत करिए कि कंप्लीट होने के बाद आप फिर से रिटाइप करने लगे, रिटाइप मत करिएगा, भूल से भी मत करिएगा। और इसके जगह पे आप अपने जो आपने पहले टाइप किया है पैसेज, उसके जो भी एरर है उसको काउंट करिए, उसको सही करिए, तो आपकी एक्यूरेसी और अच्छी हो जाएगी। और फिर से अगर टाइप करेंगे तो बहुत ज़्यादा मिस्टेक हो जाएंगी, फुल मिस्टेक हो जाएंगी और आपका टाइपिंग फेल भी हो सकते हैं। तो इस वीडियो में यही सब डाउट जो अभी तक कमेंट्स में थे या अलग से मुझे मिले थे उसको मैंने कवर कर लिया है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी नए इन्फॉर्मेशन के साथ। थैंक यू, बाय बाय।